नमस्कार साथियों। क्या आप भी खर्राटे लेते हैं? अगर हाँ, तो इसे करें तुरंत बंद। बहुत ही खतरनाक। क्या है इसका कारण, खर्राटे क्यों आते हैं और कैसे आप इसको रोक सकते हैं, इस पे आज हम बात करेंगे। तो साथियों, खर्राटे आना एक बहुत ही आम समस्या है। स्नोरिंग आम समस्या है और इसकी बहुत वजह हो सकती हैं, लेकिन कभी कभी ये स्वास्थ्य के लिए बहुत ही खतरनाक संकेत भी हो सकता है। तो आइए जानें क्या है इसके कारण और कैसे इनको हम कम कर सकते हैं। तो साथियों, खर्राटे आने की 5-6 वजह हो सकती हैं, 7 वजह हो सकती हैं। पहला तो ये है कि रीजन जो खर्राटे आने का है वो आपके गले की मांसपेशियों का शिथिल होना हो सकता है। सोते समय आपकी जो गले की मांसपेशियां हैं वो शिथिल हो जाती हैं, ढीली हो जाती हैं और ये वायु मार्ग को, आपकी श्वास नली को संकुचित कर देती हैं, जिससे जो सांस का प्रवाह है, हवा का प्रवाह है, उसमें रुकावट होने लगती है और खर्राटे आने लगते हैं। दूसरा खर्राटे आने का, स्नोरिंग का कारण है आपकी नाक से रिलेटेड समस्याएं, नेसल रिलेटेड प्रॉब्लम्स। तो नेसल रिलेटेड प्रॉब्लम में क्या होता है, एक तो आपका नाक बंद हो जाना होता है, आपको सर्दी लग जाती है, एलर्जी होती है, नाक बंद हो जाती है और नाक में रुकावट होने से क्या होता है कि आपका जो श्वास नली है उसमें रुकावट आती है और जिससे शरीर को और ज्यादा ऑक्सीजन खींचने के लिए मुंह से सांस लेना पड़ता है और जो खर्राटों की वजह बन जाता है। साथियों, तीसरा रीजन है आपका अत्यधिक वजन। आपके शरीर में बहुत ज्यादा फैट जमा हो जाने से गले और मुंह के आसपास की जो मांसपेशियां हैं वो ढीली हो जाती हैं, ऊतक शिथिल हो जाते हैं, जिससे वायु मार्ग में बाधा होती है और खर्राटे आते हैं। साथियों, चौथा कारण है आपका सिगरेट और शराब का सेवन। ये दोनों ही चीजें गले की मांसपेशियों को शिथिल करते हैं और खासकर ये समस्या और बढ़ जाती है उन लोगों की जो रात में सोते समय सोने से पहले शराब पीते हैं। तो इसको ये एक कारण है। पांचवा कारण है कि आपकी नींद की स्थिति, सोने की स्थिति। अगर आप पीठ के बल सोते हैं तो गले के पिछले हिस्से पे दबाव पड़ता है और वायु मार्ग आपका संकुचित हो जाता है, खर्राटे आने शुरू हो जाते हैं। छठवां कारण है आपकी ओल्ड एज, उम्र बढ़ चुकी है। तो उम्र बढ़ने के साथ क्या होता है, गले की मांसपेशियां में लचीलापन कम हो जाता है और खर्राटे आने शुरू हो जाते हैं, संभावना बढ़ जाती है। और सातवां कारण है आपका स्लीप एपनीमिया, ये बीमारी होना जो बहुत ही खतरनाक है। स्लीप एपनीमिया में क्या होता है कि नींद के दौरान आपका सांस रुक जाता है और कुछ सेकंड के बाद फिर से सांस शुरू होती है। तो ये सांस का रुकना और फिर शुरू होना, ये आपके खर्राटों की वजह बन जाती है। तो ये थे 7 कारण जिनकी वजह से खर्राटे आते हैं। अब साथियों आते हैं खर्राटे कम कैसे कर सकते हैं, इसको रोक कैसे सकते हैं। तो साथियों, सबसे पहले तो काम ये आपको करना है खर्राटे रोकने के लिए कि आपको सोने की स्थिति में सुधार करना है। आपको पीठ के बल नहीं सोना है, करवट लेके सोना है। दाएं सोइए, दाई करवट या बाएं साइड। इससे क्या है कि आपके गले की मांसपेशियों पे दबाव कम होता है, वायु मार्ग खुला रहता है और खर्राटे नहीं आते हैं। साथियों, दूसरा जो उपाय है वो है अपने वजन को कम करना। इससे आपकी गले की मांसपेशियों पे दबाव कम होगा, वसा कम होगी, फैट कम होगी, दबाव कम होगा, खर्राटे घटने लगेंगे। तीसरा उपाय करना है आपको नाक
की सांस जो है, जहां से हम सांस लेते हैं, उसकी मदद। तो उसमें क्या होता है कि आपकी नाक बंद रहती है, तो नासिका को शुद्ध करने के लिए, साफ सुथरी रखने के लिए आपको नमक पानी का मारना है नाक पे, या स्टीम इनहेलेशन करनी है। तो चाहे स्टीम ले या नमक पानी से आप अपनी नाक को साफ करें। चौथा है उपाय, शराब और तंबाकू से बचें। खासकर सोने से पहले जो लोग शराब पीते हैं, उनको तो बिल्कुल ही स्टॉप कर देना है। साथियों, पांचवा उपाय है हाइड्रेटेड रहें, खूब पानी पिएं, क्योंकि पर्याप्त मात्रा में पानी पीने से आपके गले में जो बलगम बनता है वो कम हो सकता है और आपको खर्राटे से राहत मिल सकती है। छठवीं चीज है आपकी स्लीप एपनीमिया का इलाज। आपको जो ये समस्या है कि सोते समय आपकी सांस रुक जाना फिर चालू होना, तो ऐसे केसेस में तो तुरंत डॉक्टर के पास जाना है। ये बहुत ही गंभीर स्थिति हो सकती है और इसके लिए उपचार जरूरी है, और उपचार में इसमें क्या होता है, सीपैप मशीन की जरूरत होती है। तो इससे ये जो स्लीप एपनीमिया का उपचार अपना जरूर कराएं, डॉक्टर से मिले। सातवां है एक उपचार की गले की मांसपेशियों को मजबूत करने का व्यायाम करें, एक्सरसाइज करें। जैसे गाना गाना शुरू करें, लंबी सांस लेना शुरू करें, ब्रीदिंग एक्सरसाइज शुरू करें, और गले से रिलेटेड जितने ऐसे व्यायाम है, गले को घुमाना है, पीछे करना है, आगे करना है, ये सब। तो ये क्या है, आपकी गले की मांसपेशियों को मजबूत करेंगे, खर्राटों से राहत दिलाएंगे। साथियों, आठवां एक और उपचार है, वो नींद की नियमितता बनाए रखना, पर्याप्त नींद लेना और समय से सोना, समय से जगना। तो इससे क्या है, आपको सही तरीके से आराम मिलता है और खर्राटे कम हो जाते हैं। और नवीं चीज है साथियों, हर्बल उपचार, घरेलू उपचार। तो घरेलू उपचार क्या होते हैं कि अदरक की हर्बल चाय पीजिए, अदरक की चाय पीजिए, शहद डाल के चाय पीजिए। ये सब चीजें जो है आपके गले को, अदरक और शहद गले को शांत करते हैं और रात में खर्राटे आने की संभावना कम हो जाती है। तो साथियों, निष्कर्ष में हम यही कहेंगे, खर्राटे लेना एक आम समस्या है, लेकिन अगर खर्राटे ज्यादा वैसे आ रहे हैं तेज, तो फिर इसको अनदेखी न करें। अगर घरेलू उपाय से आराम नहीं मिल रहा है तो फिर डॉक्टर से परामर्श करें, और अगर स्लीप एपनीमिया है तो 100% इसका इलाज कराएं। इसी के साथ साथियों, चैनल @Mr. Sudeep 104 को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक